सिर्फ भाई शॉर्ट वीडियो में फिर क्या लेकर आए? बिल्कुल इंतहाई कम कीमत में जो है ना मेरे पास स्टॉक आया हुआ है, डब्बा पैक 13 साल वारंटी में। ये सनम इंटरप्राइज है, यहाँ पे आओगे बिल्कुल एंड वाला ये दुकान मेरा है, दिखाएं, आसिफ चलकर नाम है, दिखाएं आ कहाँ जाओ पर है। आपको दिखा यहाँ देता पर हूँ। अंदर आएंगे तो बिल्कुल एंड में आना। जी सर, डब्बा पे एक फ्रिज लेकर आए हो? डब्बा पैक 13 साल वारंटी में। अच्छा, 13 साल वारंटी में, क्या बात है यार, बेहतरीन हो गया। कहाँ पर है? आ जाओ आपको दिखाता है। इन्वर्टर में, हम्म। कम बिजली पे चला हुआ, यूपीएस, सोलर, जनरेटर सब में। अच्छा, सब पे चलेगा, जी, सोलर पे भी चलेगा ये? सिर्फ और सिर्फ 75,000 रुपए का। पचहत्तर पहले हजार गूगल रुपये में। सर्च किया, कंपनी के पास जाओ, बाकी दुकानदारों के पास जाओ, 8,000 10,000 का फर्क मिलेगा। अच्छा, क्या बात है यार। छोटे साइज में मिल जाएगा, ये रहा हम्म। 65,000 का, ये 65,000 रुपये में आ गया। गिलास डोर में। जबरदस्त हो गया यार, बेहतरीन चीज इसके आ बाद गई। ये वाला देख लो, मीडियम साइज हायर का, अच्छा, मीडियम साइज आ गया, हायर का। 72,000 का। 72,000 का आ गया। के डोलन्स का देख लो, गिलास डोर में अवेंटा, 12 साल वारंटी में। 12 सिर्फ साल और सिर्फ वारंटी में। कितने का? 74,000 का। मार्केट में 74,000 का। 82,000 83,000 का चल रहा है। 14 क्यूबिक का देख लो, डिजिटल इन्वर्टर वाला, टेम्परेचर बढ़ाना हो, कम करना हो, सिर्फ और सिर्फ 90,000 रुपए का। 90,000 रुपये में। जंबो साइज में चाहिए 1,22,000 का डिजिटल इन्वर्टर। डोलन्स में चाहिए इन्वर्टर में, सिर्फ और सिर्फ 1,05,000 का। ठीक है जी, व्हाट्सअप नंबर और एड्रेस बता दें। 0316482563। ऑनलाइन भी है, जिधर भी कहीं भी मंगवाना हो पूरे पाकिस्तान में, इस नंबर पे व्हाट्सअप करो, आपको डिलीवरी मिल जाएगी। ठीक है।